नमस्ते, मैं सोमा पाठक आप सबकी वेल विशर आज आप लोगों का स्वागत करती हूँ आप सबके स्पिरिचुअल चैनल आर्जो सोल में। मौसम ख़राब होने की वजह से, मौसम चेंज होने की वजह से अक्सर हमारे थ्रोट चक्रा में प्रॉब्लम होता है। हमारे गले में सूजन आ जाती है, बात करने में प्रॉब्लम हो सकती है, हमारे गले में खराश होती है। आज इसके लिए जो फ्रीक्वेंसी हम यूज़ कर सकते हैं, चैंट कर सकते हैं, उसके बारे में बताऊंगी। और साथ ही साथ गले के प्रॉब्लम के साथ साथ स्पेशली जब टॉन्सिल्स बढ़ जाते हैं या गले का कोई भी प्रॉब्लम हो तो खांसी भी बहुत ज़्यादा आती है, बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करती है। तो स्वेलिंग ऑफ थ्रोट के लिए आप लोग लिखिए लेफ़्ट बॉडी पार्ट पे, या आपका जो नॉन वर्किंग हैंड साइड है उस साइड में आप बॉडी के किसी भी पार्ट पे, लेफ़्ट बॉडी पार्ट पे 1-2 हर्ट्ज़ मतलब 12 कैपिटल H Z स्मॉल लेटर Z ऐसा लिखिए और चैंट कीजिए। साथ ही साथ सोर थ्रोट के लिए 1550 हर्ट्ज़ लिखिए। हर्ट्ज़ को हम इनिशियली अगर लिखें तो शॉर्ट फॉर्म में कैपिटल H और स्मॉल Z लिखते हैं। तो आपको भी अपने लेफ़्ट बॉडी पार्ट पे ब्लू पेन से यही लिखना है। अगर आपका गला सूजा हुआ है तो आप 12 हर्ट्ज़, और अगर गले में खराश हो रही है, प्रॉब्लम हो रही है, सोर थ्रोट की प्रॉब्लम है, तो आप ज़रूर लिखिए 1550 हर्ट्ज़। और इसे आपको बार बार चैंट करना है, कम से कम 45 टाइम्स ईच टाइम। दिन में 3 या 4 बार या उससे ज़्यादा भी आप चैंट कर सकते हैं। जब भी आपको प्रॉब्लम फील हो रहा है तब भी आप कर सकते हैं। जितना ज़्यादा इस फ्रीक्वेंसी को आप चैंट करेंगे उतनी ही जल्दी आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। हर रोज़ इसको लेफ़्ट बॉडी पार्ट पे लिखना है जब तक आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो जाता है। कैसे चैंट करेंगे? जैसे स्वेलिंग ऑफ थ्रोट के लिए आपको चैंट करना है 12 हर्ट्ज़ 12 हर्ट्ज़ 12 हर्ट्ज़ 12 हर्ट्ज़ 12 हर्ट्ज़ 12 हर्ट्ज़ ऐसे आपको चैंट करना है मिनिमम 45 टाइम्स। और अगर आप गिन के नहीं कर पा रहे हैं तो 2 मिनट या 3 मिनट घड़ी देख के चैंट कीजिए और फील कीजिए आपके गले में जो स्वेलिंग है वो धीरे धीरे कम हो रहा है। एक बार में ही ये ठीक हो जाएगा ऐसा नहीं होता है, सब कुछ एक टाइम लिमिट होता है सबका। और सोर थ्रोट के लिए जब आप चैंट करेंगे लेफ़्ट बॉडी पार्ट पे ब्लू पेन से लिखने के बाद आप चैंट करेंगे 1550 हर्ट्ज़ 1550 हर्ट्ज़ 1550 हर्ट्ज़ 1550 हर्ट्ज़ ऐसे। और साथ ही साथ बच्चों को अगर खांसी की प्रॉब्लम है, बच्चों को यूज़ करवाइए, उनके लेफ़्ट बॉडी पार्ट पे ब्लू पेन से लिखिए और पानी के बॉटल पे लिखिए। और बच्चे अगर चैंट कर पाए तो ठीक है, अगर नहीं कर पाए, बच्चों के लिए चैंट करना संभव नहीं हो पाता है, नो प्रॉब्लम। उनके पेरेंट्स उनको गोदी में बिठाकर चैंट कर सकते हैं। अदरवाइज जस्ट लिख दीजिए, बेबी के लेफ़्ट बॉडी पार्ट पे लिख दीजिए। और साथ ही साथ आप खुद उसके बिहाफ में चैंट कर दीजिए 59 स्पेस 89912 59 थोड़ा सा स्पेस देके 89912 इसे लिख दीजिए। पानी के बॉटल में भी लिखिए। वही पानी 5 मिनट्स के बाद से बच्चे को पिलाइए। आप चाहे तो पानी को थोड़ा सा गर्म करके उसमें डाल सकते हैं, या गर्म का पानी इस बॉटल के पानी में मिक्स करके फिर भी पिला सकते हैं, ताकि बच्चे की खांसी में आराम मिले। और बड़ों को अगर खांसी आ रही है तो बड़े 1 2 3 4 हर्ट्ज़ इसको लेफ़्ट बॉडी पार्ट पे लिखिए और चैंट कीजिए। चैंटिंग का सेम प्रोसीड्यूर है। 1 2 3 4 हर्ट्ज़ 1 2 3 4 हर्ट्ज़ 1 2 3 4 हर्ट्ज़ ऐसे आपको 45 टाइम्स मिनिमम एक बार में चैंट करना है, और दिन में 3 या 4 बार अवश्य चैंट कीजिए। ऐसे ही
फ्रीक्वेंसीज, सेक्रेड कोड्स, एंजल नंबर्स, ये सब जानने के लिए आपको कौन से प्रॉब्लम के सल्यूशन चाहिए आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं कोशिश करूँगी आप लोगों को इसका एंजल नंबर या फ्रीक्वेंसीज देने के लिए। और साथ ही साथ ये भी रिक्वेस्ट करूँगी आप लोग रेकी सीखिए। अगर आपके फैमिली मेम्बर्स में एक व्यक्ति भी अगर रेकी सीख लेते हैं, चाहे वो उसुई रेकी हो या उसुई होली फायर रेकी हो, एटलीस्ट फर्स्ट डिग्री सीख लीजिए, ताकि आप खुद के साथ साथ अपने बच्चों को भी हीलिंग देकर उनको स्वस्थ रख सकते हैं, उनके प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हैं। अपने पेरेंट्स को भी आप हीलिंग देके एटलीस्ट फर्स्ट एड का काम ज़रूर कर सकते हैं। और कोई भी प्रॉब्लम, हेल्थ प्रॉब्लम हो, कोई भी दूसरा कुछ प्रॉब्लम हो, शुरू होने के तुरंत बाद से ही आप अगर हीलिंग देना स्टार्ट कर देंगे तो फिर डॉक्टर के पास जाने की या दवा लेने की नौबत ही नहीं आएगी। पर इसके लिए कुछ प्रोसीड्योर्स है, आपको अच्छे से किसी अच्छे रेकी गुरु से अट्यूनमेंट या प्लेसमेंट लेना है और फिर रेगुलर प्रैक्टिस करना है। उसके बाद ही आप ये हीलिंग कर सकते हैं और फिर देखिए रेकी का मिरेकल। आज यहीं तक, नमस्ते।